मैं डॉक्टर जसवीर सिंह, भूतपूर्व प्रभारी चिकित्सा अधिकारी, राजकीय आयुर्वेदिक चिकित्सालय, उत्तर प्रदेश सरकार, अपने चैनल तन की बात पर आपका स्वागत करता हूं। मैं आज आपको छींक आने के बारे में बताऊंगा, जिसको कहते हैं स्नीजिंग। वैसे तो छींक आना एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, दिन में 1-2 बार छींक आ ही सकती है। लेकिन अगर किसी को ज़्यादा छींक आती है तो इसका मतलब ये है कि उसके साइनस में या नाक की झिल्ली में कोई प्रॉब्लम है। छींकने की जो प्रक्रिया है, जब एक छींक जो है अनैच्छिक प्रक्रिया है, जो कि छींकते समय आदमी का मुंह बंद हो जाता है और नाक खुली रहती है और उसी नाक से हवा का आवागमन होता है। तो किसी किसी को ठंड होने पर ज़्यादा छींक आ सकती है। कभी कभी सुबह सो के उठने पर भी नाक बंद होती है और उसके बाद उसको छींक आ जाती हैं। तो ये सब जो है कोल्ड के लक्षण हैं। कोल्ड होगा या साइनसाइटिस होगी, साइनस में प्रॉब्लम होगी, तभी छींक ज़्यादा आती है। अब इसका ट्रीटमेंट क्या है? इसके लिए हम हरिद्राखंड 1 से 2 चम्मच सुबह शाम गर्म पानी या दूध के साथ देते हैं। और इसके अलावा अगस्त रसायन भी 1 से 2 चम्मच दे सकते हैं। अगस्त रसायन जो है वो नाक के लिए, गले के लिए और लंग्स के लिए एक टॉनिक भी है। मरीज के ठीक हो जाने के बाद भी हम अगस्त रसायन 6 महीने तक दे सकते हैं। इसके अलावा 2 नेजल ड्रॉप्स हैं, जो रोगी के नाक में 2-2, 4-4 बूंद जो है सुबह शाम डाल करके उसको लिटा सकते हैं। अणु तेल और षडबिंदु तेल। षडबिंदु तेल की तो 20 बूंद तक डाल सकते हैं, अणु तेल की 2 या 4 बूंद डालते हैं। और ये तेल जो है 6 महीने तक कम से कम यूज करना चाहिए, तभी परमानेंट फ़ायदा होगा और फिर बाद में रोगी को ज़्यादा छींक नहीं आएंगी। इसके अलावा उसको ठंडी चीज़ें और तली हुई चीज़ें नहीं देनी चाहिए और जहाँ तक हो सके उसको हवा से, ठंडी हवा से और बरसात में जाने से बचना चाहिए। सिर पर ठंडा पानी नहीं डालना चाहिए। और इसके अलावा जो है इसमें हम रोगी को च्यवनप्राश भी दे सकते हैं। च्यवनप्राश 1 से 2 चम्मच सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ या दूध के साथ दे सकते हैं। ज़्यादा ठंडी चीज़ें जैसे दही, केला, बर्फ़ का पानी या फ्रिज में रखी हुई कोई चीज़ ना दें। और यह ट्रीटमेंट जो है कम से कम 6 महीने तक कंटिन्यू रखें, तभी उसको मरीज़ को परमानेंट फ़ायदा होगा। आयुर्वेद की नई नई औषधियों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल तन की बात को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे नई जानकारियों के साथ। आपके स्वास्थ्य की शुभकामनाओं के साथ। नमस्कार।